किस तरह की रूपरेखा रहेगी, क्योंकि सरकार वालों तो बरगाड़ी दे विच एक धारा 144 लगा दी गई है तो किसी भी समागम की मनाही है। जे गवर्नमेंट ने गुरद्वारे च भी 144 दफा ला के लोगों को रेस्ट करना, फिर तो गवर्नमेंट की मर्जी। किस मकसद को लेकर तुम ये मीटिंगा कर रहे हो, क्योंकि मोर्चा समाप्त हो गया? कारण यह भी सानू पूरी शंका कि ये मंगा अधूरिया रहनगियां। कांग्रेस सरकार ने 1947 तो बाद सिखां दा कोई वादा पूरा नहीं किया। मैं लगता कि जे मंगा नहीं मनिया जाऊंगियां तो इस एक बार फिर मोर्चा आने वाले टाइम दे विच लग सकदा वा। मैं ये चाहना कि सरकार नूं कुछ समा भी देना चाहिए। मैं नहीं चाहूँगा कि मेरी वजह ना कोई बंदा गिरफ्तार भी हो जाए। पंजाब विच होईयां पिछले समय दे विच लंबियां बेअदबियां अते बैबल कला गोलीकांड दी इंसाफ नूं लै के लगे बरगाड़ी मोर्चे की समाप्ति तो बाद एक बार फिर 18 दिसंबर नूं परसों दोबारा उत्थे मोर्चा लगन की कियावत शुरू हो गई है। साडे नाल मौजूद ने श्रोमणी अकाली दल 1920 दे जनरल सकत्तर बूटा सिंह रंजी। सर, की कहना चाहोगे तुसीं 18 तरीक नूं उत्थे फिर मीटिंग बुलाई है, मोर्चा दोबारा लगाउण जा रहे हो, की रूपरेखा रहेगी तुहाडी 18 तरीक नूं? ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮੋਰਚਾ ਲਾਉਣ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੇ, ਕਿਉਂਕਿ 1 ਜੂਨ 2018 ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠ ਕੀਤਾ, ਕਨਵੈਨਸ਼ਨ ਕੀਤੀ, ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਅਖੀਰ 'ਚ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕਾਰਜਕਾਰੀ ਜਥੇਦਾਰ ਭਾਈ ਧਿਆਨ ਸਿੰਘ ਮੰਡ ਬੋਲੇ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੋਂ ਇਸ ਦਾਣਾ ਮੰਡੀ 'ਚ ਬੈਠੂੰਗਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਘਰੇ ਨਹੀਂ ਜਾਊਂ ਜਦੋਂ ਤੱਕ 3 ਮੰਗਾਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦੋਸ਼ੀ ਫੜੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ, ਬਹਿਬਲ ਕਲਾਂ ਗੋਲੀਕਾਂਡ ਦੇ ਪੁਲਿਸ ਦੋਸ਼ੀ ਫੜੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਅਤੇ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘ ਰਿਹਾਅ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਔਰ ਇਹ 3 ਮੰਗਾਂ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠੂੰ, ਚਾਹੇ ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਰਹਿ ਜਾਂ, ਮੈਂ 3 ਮੰਗਾਂ ਜਿਹਨਾਂ 'ਚ ਸਰਕਾਰ ਦਾਣਾ ਮੰਡੀ 'ਚ ਆ ਕੇ ਮੰਨਦੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਬੈਠੂੰਗਾ ਅਤੇ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਮੇਰਾ ਮੋਰਚਾ ਰਹੂ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਡਲਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚਲਾਇਆ ਜਾਊਗਾ, ਨਾ ਸੜਕ 'ਤੇ ਕਾਲੀ ਝੰਡੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਊਗੀ। ਉਹ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਮੋਰਚੇ ਨੇ ਇੰਨਾ ਰੰਗ ਲਿਆਂਦਾ ਕਿ ਉੱਥੇ ਲੱਖਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾਈ। 7 ਤਰੀਕ ਨੂੰ, 14 ਤਰੀਕ ਨੂੰ, 25 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਸੰਗਤ ਗਈ ਅਤੇ ਮੋਰਚੇ ਨੂੰ ਹਰ ਪਾਸਿਓਂ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ। ਪਰ ਕਮਾਲ ਹੋ ਗਈ ਕਿ 9 ਦਸੰਬਰ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ 2 ਮੰਤਰੀ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਦੀਆਂ ਜਵਾਨੀ ਗੱਲਾਂ ਕਹੀਆਂ ਅਤੇ ਮੋਰਚਾ ਸਮਾਪਤ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਵੀ ਕਦੋਂ ਮੇਰੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਸਟੇਜ 'ਤੇ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਬੋਲਿਆ ਵੀ ਕਿ ਇਹ ਆਪਣਾ ਵਾਅਦਾ ਹੋਇਆ ਵਾ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਕਿ 3 ਮੰਗਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਥੇਦਾਰ ਧਿਆਨ ਸਿੰਘ ਮੰਡ ਮੋਰਚਾ ਨਹੀਂ ਚੱਕੂਗਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਅੱਜ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੋਰਚਾ ਨਾ ਚੱਕਿਆ ਜਾਵੇ। ਪਰ ਮੋਰਚਾ ਸਮਾਪਤ ਕਰਤਾ। ਲੋਕ ਸੰਗਤਾਂ ਬਹੁਤ ਨਿਰਾਸ ਆ ਕਿ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤਾਂ ਪੂਰੀ ਹੋ ਗਈ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦੋਸ਼ੀ ਫੜੇ ਗਏ, 2 ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਨੇ 1947 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵਾਅਦਾ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਵਾਅਦਾ ਵੀ ਕਿਹੜਾ ਵਿੱਚ ਰਹੂਗਾ? ਉਹਦਾ ਕਰਕੇ ਸੰਗਤਾਂ ਨਿਰਾਸ਼ਤਾ ਸੀ ਅਤੇ ਮੈਂ ਖੁਦ ਵੀ ਨਿਰਾਸ਼ਤਾ ਸੀ। ਮੈਂ 18 ਦਸੰਬਰ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਮੀਟਿੰਗ ਸੱਦੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। ਇਹ ਮੀਟਿੰਗ ਆ, ਮੀਟਿੰਗ 'ਚ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਉੱਥੇ ਬੰਦੇ ਨਾ ਆਉਣ ਮੇਰੇ ਸੱਦੇ ਤੋਂ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹ 10-20 ਬੰਦੇ ਰਹਿ ਜਾਈਏ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉੱਥੇ 500-400 ਬੰਦਾ ਚੰਗਾ ਆ ਜੇ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਅਗਲੀ ਰਣਨੀਤੀ ਕਿਹੜੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਉਹ ਸਰਕਾਰ 'ਤੇ ਦਬਾਅ ਬਣਾ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਾਉਣਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਬਰਗਾੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਟਿੰਗ ਬੁਲਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ 18 ਦਸੰਬਰ ਨੂੰ, ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਮੋਰਚਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਧਾਰਾ 144 ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਥੇ ਸਮਾਗਮ ਦੀ ਮਨਾਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਇਕੱਠ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਵਾ ਵੱਖ ਵੱਖ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਵੱਖ ਵੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਬਰਗਾੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਸਾਫ਼ ਨੂੰ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੋ। ਹੁਣ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਰੂਪਰੇਖਾ ਰਹੇਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਤਾਂ ਬਰਗਾੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਧਾਰਾ 144 ਲਗਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਮਾਗਮ ਦੀ ਮਨਾਹੀ ਹੈ? ਅਸੀਂ ਦਾਣਾ ਮੰਡੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਦਾਣਾ ਮੰਡੀ 'ਚ ਧਾਰਾ 144 ਲਾਈ ਹੈ, ਨਾ ਕਿ ਪਿੰਡ 'ਤੇ ਲਾਈ ਹੈ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ, ਅਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ। ਜੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ 'ਚ ਵੀ 144 ਦਫਾ ਲਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰੈਸਟ ਕਰਨਾ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ। ਅਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਪੁਰਅਮਨ ਇੱਕ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਨੀ ਆ, ਉੱਥੇ ਜਿਹੇ ਜਿਹੇ ਲੋਕ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਸੁਣਾਂਗੇ ਔਰ ਉਦੋਂ ਅਗਲੀ ਰੂਪਰੇਖਾ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਲਈ ਫਿਰ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਮੀਟਿੰਗ ਸੱਦਾਂਗੇ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਾਡੀ 500-400 ਬੰਦੇ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਰਹੇ ਜੇ, ਵੀ ਛੋਟੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਲੱਖਾਂ ਲੋਕ ਗਏ ਆ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਚੰਗੇ ਥਾਂ, ਵੱਡੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ, ਕਿਸੇ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨ 'ਤੇ
दमदमा साहब, फतेहगढ़ साहब, आनंदपुर साहब, अंबरसर साहब, कितने भी असी वड्डी मीटिंग सद्दा। मीटिंगां दी की रूपरेखा की रहेगी, किस मकसद नूं लैके तुसीं इह मीटिंगां कर रहे हो? क्योंकि मोर्चा समाप्त हो गया, तुसीं तुहानूं शक है कि सरकार तुहाडियां जिहड़ियां दो बाकी दियां मंगां उह पूरियां नहीं करूंगी, ते तुहाडी की किस मेन कारण की रहूंगा जिहड़ा इह अगला मोर्चा या अगली मीटिंगां दा दौर तुसीं शुरू कीता वा समाप्ति तों बाद, इस दा कारण की है? मेन कारण यह भी सानू पूरी शंका कि ये मंगा अधूरियां रहणगियां। उहदा कारण कि 6 महीने तो मोर्चा लग्गिया और 6 महीने तो लखां लोक उत्थे जांदे आ, ते सरकार नू 6 महीने दे विच वो मंगा पूरियां करन दी कोई गल नहीं आई सरकार कोले। सरकार यही चाहुंदी सी कि ये जिहड़ा सरबत खालसे वाले जथेदार है फेल हो जाण, ये सानू पूरी शंका, नहीं तो 6 महीने दे विच विच ये गल्लां बड़ियां छोटियां तिन्ने ही। तुसीं अपने संबोधन विच कहा कि सरकार नू चाहती सी कि सरबत खालसा दे जथेदार फेल हो जाण, पर जथेदार ध्यान सिंह मंड वालों की कारण रहे कि उन्होंने वालों इको दम है सारा तुहाडे जिहड़े उन्होंने नाल शुरू तो डटे हुए सीगे मोर्चे दे विच, उन्होंने नाल भी सलाह मशवरा नहीं किया गया? तुसीं भी अपना ऑब्जेक्शन दर्ज करा चुके हो, जथेदार बलजीत सिंह दादूवाल भी कह चुके हैं कि ध्यान सिंह मंड वालों बहुत जल्दबाजी की गई, उन्होंने वालों डिक्टेटरशिप तक का वर्ड इस्तेमाल कर दिया गया ध्यान सिंह मंड वाले। इहदा हुण कारण की होए? क्योंकि मोर्चा जो जथेदार ध्यान सिंह मंड ने लाया तो उन्होंने आख्या भी मैं मोर्चा लाया, ये गल भी सच आ कि 31 मई में साड़ी एक मीटिंग हुई सिंह साहब भाई बलजीत सिंह दादूवाल के सहुरियां के घर बरी वाला मंडी, उत्थे सारियां पार्टियां के नुमाइंदे कोई घट्टो घट 11 बंदे हाजिर से, उत्थे सारियां रेयां लगियां गईयां, मेरे अर्गे जिहड़े बंदे से असीं आख्या डीसी दफ्तरां नूं घराओ कीते जाण, मुख्यमंत्री नूं मिलिया जाए, किसी ने तरह तरह के विचार से, पर सिंह साहब सानूं कहिंदे तुसीं विचार देते जाओ, असी आपदी विचार करके कल नूं उत्थे प्रोग्राम देवांगे। और उदू बाद दोनों जथेदारां दी गल होई, जथेदार बलजीत सिंह दादूवाल, जथेदार भाई ध्यान सिंह मंड, की दोनों की सांझी गल सी कि एक दी सी सानूं नहीं पता, पर जथेदार ध्यान सिंह मंड ने मोर्चा लाउण तों बाद आख्या, ओपन भी आख्या कि मैं मोर्चा लाया, इह मेरे कोल इख्तियार आ, असी सारे क्योंकि जथेदार अकाल तख्त आ, असी इह मन के कि बिल्कुल इहदे कोल इख्तियार होने चाहीदे आ, इही इहनूं समाप्त करूगा। पर असी जिवें 6 जून नूं साडी मीटिंग मुख्यमंत्री पंजाब नाल होई, जथेदार बलजीत सिंह दादूवाल की अगवाई च, मैं भाई गुरदीप सिंह बठिंडा, परमजीत सिंह सहौली, गुरसेव सिंह जवारके, असी गए और उत्थे भी जो गल्लां होईयां, उदू बाद मैं मीटिंग तक इस च नहीं गया, पर दूजे सिंह जांदे रहे, ध्यान सिंह मंड नूं आके कहिंदे जी आखिरी गल जथेदार ध्यान सिंह मंड करूगा। हुण सानूं समझ नहीं लगी कि जथेदार ध्यान सिंह मंड दी की गल हो गई कि 9 तरीक नूं समाप्ति दा ऐलान ही करता। असी चाहुंदे सी कि मंत्री कुछ भी कहन मंडी च आके, सरकार का हक आ मोर्चा चुकाउण दा, इह कोई गल नहीं, सरकारां कर दियां हुंदियां काम, पर उदू बाद वह सारे बंदियां नूं मीटिंग सद्दे, कोई समा 8-10 दिन का 15 दिन लिया भी जा सकता सी, होर भी जिहड़े असी नहीं सी वी असी बंदे ही हाँ, बहुत सारे लोग संत महात्मा बुद्धिजीवी उत्थे आउंदे सी, कोई इही जी विचार सांझी कोई 10-50-100 बंदे नाल कीती जांदी और तां जो सांझी राय बन के मोर्चा चक्किया जांदा। आह जिहड़ी साडे नाल हुण लोक निराशता च आए आ, जिहड़ा लोगों को लग रहा कि बिल्कुल दो मंगा बिल भी गल भी ठीक आ कि पुलिस के बंदे 4 फड़ने, स्टे टुट जू, होर 10 दिन टुट जूगा, 20 हूँ टुट जू, महीने हूँ टुट जू, और बंदी सिंह रिहा करने, जे हुण बादल सरकार ने भी नहीं किए, जथेदार सूर सिंह खालसा इत्थे लुधियाने जेल च ठोकिया वा, उवें मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने मोहर लाती उहदे ते, बंदी सिंह भी नहीं रिहा करने, स्टे टुटू ना टुटू, वह लोग आ जिहड़े इदू बाद कोई मोर्चा नहीं लाउणगे। असी तुहानूं क्लीयर नहीं होया कि जथेदार ध्यान सिंह मंड दी की मजबूरी रही कि उन्हां वल्लों इन्नी तुहाडे तों बगैर राय कीते ते इन्नी जल्दी मोर्चा चुकवा दिता गया उत्थों दी? नहीं, सानूं कोई क्लीयर नहीं, क्योंकि इख्तियार जथेदार कोले सी, जथेदार ने ना इह खुल के सांझे कीते, इस करके जथेदार ध्यान सिंह मंड नूं ही पता असल गल दा, उहदी नाराजगी आ, मैं सरबत खालसा दे मोढ़ियां विच्चों सी और मैं हुण भी जथेदार ध्यान सिंह मंड नूं कार्यकारी जथेदार मानदा। तुहाडी मोर्चा समाप्ति तों बाद तुहाडी जिहड़े आगू सीगे मोर्चे नूं लैके, उहनां दी क्रैडिबिलिटी उत्ते वी लोकां वल्लों कई सवाल चक्के जांदे रहे, जिहड़े संगत उत्थे जांदे रहे उह वी काफ़ी निराश आ। पिछले दिनां विच साडी इंटरव्यू दे विच भाई रणजीत सिंह ढड्डिया वाले ने कहा कि मैनूं तां शुरुआत तों ही इहनां दे मोर्चे दे आगूआं उत्ते शक सीगा, इस करके मैं मोर्चे दे शामिल नहीं होया, उहनां दी मंगा जायज़ सीगा पर जिहड़े मोर्चे दे मोर्चा लगाउण वाले बंदे सीगे उह सही नहीं सीगे। चलो वह जथेदार भाई रणजीत सिंह ढंडरियाले की आपकी मर्जी आ, पर यह नहीं होंदा किसी बंदे ते कोई भरोसा करके कौम अगे वधदी आ। जथेदार भाई ध्यान सिंह मंड दे परिवार दे 3 जी शहीद हो गए, जथेदार भाई ध्यान सिंह मंड 1999 चो MP बन के
लगातार अपनी पार्टी में मान अकाली दल काम करते दृढ़ता वाले बंदे से हुण भरोसा किसे तक करांगे कौम बेभरोसगी होगी। फिर गुरु ग्रंथ ये तीन मंगा भाई रणजीत सिंह ढंडरवाले ने क्यों ना मंगा दी पहला मोर्चा लाया जिहड़े बंदे अज सवाल सानू दुख इस गल दा कि जिहड़े बंदे उत्थे गए मोर्चे च जिन्हां ने तन मन धन नाल सेवा कीती उह तां अज नाराज़ हो गए और जिहड़े बंदे गए नहीं वो फख्र महसूस करते कि असीं गए नहीं असीं सानू तां पहले पता सी इह कोई रब थोड़ी आ किसे नूं पहलां पता सी ना सारे लोकां दी गुरु ग्रंथ साहिब सारे मानदे आ और उहदी आवाज़ किसे ने उठाई। उन्होंने तो इतने तक कह दिता कि जड़े मोर्चे के आगू सके उन्होंने चले हुए कारतूस तक करार दे दिता उन्होंने कि इन्हों के वलों इंसाफ नहीं लै सकते चले हुए कारतूस ने चलो वह तो हूँ वेखो जी किसी इल्जाम लाना मैं किसी तो मर्जी इतने भैड़ा इल्जाम ला दिया पर कौम छोटी आ 3 करोड़ की वादी आ ये प्रचारक आ भाई रणजीत सिंह होनी पंथप्रीत सिंह होनी होर बंदे और ये बंदे सारे ऐ करी जाने एक दूजे उल्ट भैड़े भैड़े इल्जाम लाने कोई भी गल पहला सोचो तोलो फिर बोलो ये गलत आ। मैं भाई रणजीत सिंह ढंडियाला इस गल सहमत नहीं कि असी एवं इल्जाम ला दिए हूँ मान लो मोर्चा साडा कुछ जमा फेल हो गया फेल नहीं होया मोर्चा लगातार जारी आ और जे ध्यान सिंह मांडे तो गांह कोई गतिविधि ना करेगा और लखां संगत जिहड़ियां पंजाब दियां जां उत्थे संत मंत जांदे आ असी दबाव बनावांगे सरकार ते असी की मुख्यमंत्री नूं मिल नहीं सकते असी आखांगे मुख्यमंत्री साहब आ मंगा थोड़े मंत्री करके आ वादा ये पूरियां करो ये तो कौमी मंगा किसे ध्यान सिंह मांडे दियां कल्ले दियां थोड़ी आ। तुहानूं लगदा कि जे मंगा नहीं मनिया जाऊंगी तो इस एक बार फिर मोर्चा आने वाले टाइम दे विच लग सकदा वा। हाँ मोर्चा हजे मैं चाहुंदा कि सरकार नूं कुछ समां भी देना चाहिए समा भी सानू भी देना चाहिए कि इस गलों सानू ना कहन भी ये बंदे तो बड़ी काली कर गए भी सानू तो महीना 2 महीने दो ये भी कोई गल नहीं समा भी देना चाहिए पर जे ना देंगे फिर बिल्कुल ये लोग आ जिहड़े आ लखां लोग उत्थे गए इन्हां दा नज़रा सरकार दे उत्ते भी डिगूगा इन्हां च कोई होर बंदा उठ के कोई जो मैं तो कोई बंदा एड्डा वड्डा लीडर नहीं कोई बंदा कोई धार्मिक बंदा दो जहेदारी बैठे साढ़े को भाई बाबा बलजीत सिंह दादू वाल सिंह साहब अमरीक सिंह जनाला तीजा जहेदार जेल च हवारा साहब फिर मोर्चे लाने पो सरकार दे उल्ट जे सरकार मंगना पूरी धारा 144 दे विच किस तरह तुहाडी मीटिंग बुलाऊंगे तुसी क्लीयर किया कि हाँ भी जिथे तुसी मीटिंग बुला रहे हो या जिथे तुसी प्रोग्राम रखे उत्थे धारा 144 लगी हुई है कि नहीं लगी हुई। नहीं सरकार जे सानू गुरद्वारे जाणों भी रोकूगी फिर असीं आखांगे सानू गिरफ्तार कर लो असीं उत्थों गुरद्वारे जे सानू कोई धार्मिक स्थान तो मीटिंग वेखो असीं उत्थे बहुत वड्डी लोकां ने कुर्बानी कीती ते की लख दुख रो नहीं सकदे लोग गुरद्वारा साहब जाके तां सरकार दी बहुत वड्डी माड़ी गल होऊ। ठीक है दाणा मंडी च उन्होंने तार भी लाती दाणा मंडी च बंदे ही बहते पर एक मैं साफ गल करा कि हुण किसे बंदे नूं इह जिहे थां बहिण दी लोड़ नहीं मैं कहना भी शांति साढ़े बंदे रहना चाहिए ना कोई एड्डी किसी के एड्डी बरखिलाफ भैड़े शब्द बोलने चाहिए आ ना उत्थे बहना चाहिए क्यों क्योंकि उत्थे रहा शांतियां लगे 6 महीने मोर्चा जो शांति की गल जहेदर ध्यान सिंह मंड ने आखी तो लखां लोग उत्थे गए और साढ़े तो बड़ी मार पई है 1984 तो बाद असी नहीं चाहते कि यह जी दुबारे सिखा तो पंजाबियों तो हिंदुआ मुसलमान से कुट पवे साड़ी वजह ना मैं नहीं चाहूँगा कि मेरी वजह ना कोई बंदा गिरफ्तार भी हो जाए मैं नहीं चाहूँगा यह गल पर यह मेरी मजबूरी ओ सी कि जो मैं सहमति नहीं मेरा जमीर कहती से अंदर ली यार गल माड़ी होगी फिर मैं मीटिंग त बुलाई कि मैं भी मोर्चे का कितने ना कि माड़ा मोटा हिस्सा तो दूजे लोग कहे साधारण बंदे कि किसी बंद ने यारो मीटिंग भी नहीं सदी जथेदार बलजीत सिंह दादूवाल भी थोड़े नाल इस मीटिंग में शामिल होंगे कोई उन्होंने गलबात हुई उन्होंने गलबात हुई सी परसों वो मैंने कहने जरूर आवेंगे जी बिल्कुल ऐसे सीगे बूटा सिंह रणसी श्रोमणी अकाली दल 1920 दे जनरल सकत्तर जिन्हां वालों 18 दिसंबर नूं बरगाड़ी दे विच मीटिंग बुलाई गई है ते दूजे पासे सरकार वालों लगाई गई धारा 144 ते उन्हां दा कहना कि सरकार जे गुरुद्वारा साहब दे विच भी मीटिंग ना बुला के सानू मनाई करूंगी ते फिर असी गिरफ्तारी देण नूं भी गुरेज नहीं करांगे ते नाल ही उन्होंने जथेदार ध्यान सिंह मंड दे जो बरगाड़ी मोर्चा समाप्ति करन दे फैसले दे उत्ते भी अपनी असहमति जताई है कि उन्हां नूं किसी भी तरह की इस सारी कार्रवाई दे विच शामिल नहीं किया गया ते ये फैसला निरोल जथेदार ध्यान सिंह मंड वालों खुद अपने लिता गया ते आने वाले टाइम दे विच सरकार नूं टाइम दिता जाएगा कि जे सरकार अपनी जो वादे पूरे वादे किए आ पूरे नहीं करूंगी तो एक बार मोर्चा फिर भी दोबारा लगाया जा सकता वा। कैमरामैन रोहित दे नाल विवेक टा दैनिक सवेरा टीवी लुधियाना।